घर टूटने का असली दर्द क्या होता है उसके लिए प्लीज ये वीडियो देखिए। अच्छा छड़ गई। नहीं यार मजा कर पाया मेरे पापा ने मजा पैसे जोड़ के पाया उन्हें भी छट के मैं भाग जी। भाखड़ा बांध का भर जाना और पंजाब में हुई भारी बारिश के कारण पंजाब के 1400 गांव डूब चुके हैं। अधिकांश लोगों का खात्मा हो गया और अब तक 42 लोग अपनी जान गंवा चुके हैं और तकरीबन 30,000 करोड़ से अधिक धान्य फसलों का नुकसान हो गया। वो पंजाब जो कभी हमारे देश का अन्नदाता हुआ करता था, सभी स्टेट्स में अपना चारा सप्लाई किया करता, वो खुद आज सबके सामने कटोरा लेके खड़ा है। इसलिए सभी स्टेट से रिक्वेस्ट है कि उसका सपोर्ट करे ताकि उसकी स्थिति पहले जैसे वापस हो जाए।